दादा दादी अपने कमरे में सो रहे थे। गोलू दूसरे कमरे में अकेला सो रहा था। रात को घर में चोर घुस आया। चोर ने देखा दादा दादी गहरी नींद में हैं। फिर उसने देखा गोलू की आंखें खुली हुई हैं, लेकिन वो चुपचाप लेटा है। चोर ने सोचा ये तो छोटा बच्चा है, डर गया होगा, कुछ नहीं बोलेगा। वो आराम से चोरी करने लगा। गोलू भी शांति से सब कुछ देखता रहा। चोर ने घर का सारा सामान उठा लिया और जैसे ही जाने लगा, गोलू अचानक जोर जोर से चिल्लाया, चोर चोर। दादा दादी और भाई सब जाग गए। उन्होंने मिलकर चोर को पकड़ लिया और पुलिस को बुला लिया। जब पुलिस चोर को ले जा रही थी तो चोर ने गोलू से पूछा, अरे जब मैं चोरी कर रहा था तब तू क्यों नहीं चिल्लाया? उसके बाद गोलू ने जो बोला उसे सुनने से पहले अगर तुम अगले 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो तुम्हें ढेर सारे पैसे मिलेंगे। अब ध्यान से सुनो। गोलू ने मासूमियत से जवाब दिया, क्योंकि मैं देख रहा था कि तुम सब कुछ चुरा रहे थे, लेकिन मेरा स्कूल बैग नहीं ले गए। यही देखकर मुझे गुस्सा आ गया और तभी मैंने चिल्ला दिया।